हेलो गाइस, मैं हूं सवाल। अब एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे और आपके इस YouTube चैनल में जिसका नाम है टेक्निकल शहजादा। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं अपने लैपटॉप में जो कि डेल का इंस्पायरन 5570 लैपटॉप है उसमें ये जो है SSD लगाने वाला हूँ। ये SSD है सैमसंग की तरफ से आने वाला 970 EVO प्लस, जिसका मैंने अनबॉक्सिंग किया था, आप लोगों को बताया था इस SSD के बारे में। तो ये मैं अपने लैपटॉप में लगाने वाला हूँ खुद से और आपको दिखाऊंगा कि कैसे SSD आप लगा सकते हैं। ये NVMe M.2 SSD है, तो बहुत इजी है लगाना। तो चलिए विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम करते हैं इस वीडियो को स्टार्ट। तो गाइज, अभी हम लोग ये जो है सैमसंग का 970 EVO प्लस SSD इस लैपटॉप में लगाएंगे जो कि डेल का है 5570 5570 इंस्पायरन। तो इसको हम लोग इसमें लगाएंगे। तो फटाफट से इसका सारा स्क्रू खोल लेते हैं हम लोग। और ये मैंने नंबरिंग इसलिए डाल रखा है कि जो स्क्रू जिस नंबर का मैं खोलूंगा वहां पे मैं पेपर पे रख दूंगा, ताकि मुझे बाद में कंफ्यूजन ना हो कि कौन सा स्क्रू कहाँ पे लगेगा। तो फटाफट से सारा स्क्रू खोल लेते हैं हम लोग। ये सारा स्क्रू हमारा खुल गया है और एक साइड से हम इसको खोलते हैं। तो इस तरह से हमने इसका बैक पैनल खोल लिया है और बैक पैनल को हम लोग यहाँ साइड में रखते हैं। ठीक है, अब यहाँ पे आप देख सकते हैं इस वाले इसमें लगेगा SSD यहाँ पे जो दिया हुआ है, और इसके अंदर SSD फटाफट से हम लोग SSD निकालते हैं। और ये है हमारा SSD, इसको हम लोग लगाएंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं ग्रूव है, इधर भी एक ग्रूव है, तो इसको इसमें इंसर्ट कर देंगे। ठीक है, ये हो चुका है इंसर्ट। अब इसको यहाँ पे एक स्क्रू चाहिए, तो ये स्क्रू ना तो SSD वाले दे रहे हैं ना कंप्यूटर में पहले से है, तो आपको किसी शॉप से जाके, जो रिपेयर वाला शॉप होता है उससे जाके आपको ये लेना पड़ेगा स्क्रू, ताकि आप यहाँ पे लगा पाए उसको। तो मैंने लैपटॉप रिपेयर वाले से एक स्क्रू लिया है, इसको मैं यहाँ पे लगा देता हूँ। ठीक है, ये मैंने स्क्रू लगा दिया, ये फिक्स हो गया हमारा। अब हम इसको वापस से पैक कर देंगे। ये आप देख सकते हैं 2 रैम लगा हुआ है 8 GB का, और ये बैटरी है। अब मैं वापस से इसको फिक्स कर देता हूँ और सारा स्क्रू जैसा था वैसे ही लगा देता हूँ फटाफट से। बैक पैनल जैसा था वैसे फिक्स करते हैं। वापस से हम सारे स्क्रू को जहाँ से निकाला था हमने वहाँ पे टाइट कर देते हैं। तो ये सारा बस इतना सा प्रोसेस था, हमारा SSD लग चुका है। अभी हम वापस से अपना कंप्यूटर ऑन कर सकते हैं। इसके बाद अपना जो भी डेटा होगा वो अपने SSD में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही था। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आपका जो विंडोज़ है वो आप कैसे ट्रांसफ़र करेंगे SSD में, और कैसे आप SSD को बूटेबल ड्राइव बनाएंगे। तो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा इसी तरह के और भी इंटरेस्टिंग वीडियोज़ के लिए। तो चलिए बाय।